फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल सबके सब पर। आज के इस फोटोशॉप के ट्यूटोरियल में हम लोग सीखेंगे रेड आई को कैसे ठीक किया जाता है। जब भी आप फोटोग्राफी करते हैं और ख़ास तौर से जब लाइट की कमी होती है या रात में फोटोग्राफी करते हैं तो आँखों के रेटिना पर ये रेड कलर आ जाता है। अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो कैसे हटाएंगे, इसके बारे में आज हम लोग डिटेल से जानते हैं। इसकी एक कॉपी मैं करता हूँ। उसके बाद टूल बार में आएंगे और यहाँ पर देखिए स्पॉट हीलिंग ब्रश टूल है। इसके अंदर आपको एक टूल मिलेगा जिसका नाम है रेड आई टूल। ये देखिए रेड आई टूल है, इसको आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद ऊपर में दो ऑप्शंस मिलते हैं, पुपिल साइज और डार्केंड अमाउंट। ये डार्केंड अमाउंट, इन दोनों को सेटिंग करना जरूरी होता है। अगर आपने पुपिल साइज को बहुत ज़्यादा बढ़ा कर दिया है, यानी 50% से बढ़ाकर आपने 100% कर दिया है, तो इसकी क्वालिटी थोड़ी डिफरेंट मिलेगी। जैसे इसको मैं क्लिक करके दिखाता हूँ, इसको हमने क्लिक किया है तो कंप्लीट रिजल्ट एक बार में नहीं मिल रहा है। अगर आपने पुपिल साइज को छोटा करके रखा है तो आपको रिजल्ट वन टाइम में बेहतर मिलेगा। जैसे मैं इसे करके दिखाता हूँ, इसकी साइज मैंने कर दिया 50%। उसके बाद हम लोग इस पर क्लिक करते हैं, ये देखिए एक बार में ये रिजल्ट कंप्लीट मिलता है। और अगर आप इसे और छोटा करेंगे तो और भी बेहतर रिजल्ट मिलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा छोटा करने के बाद आपको टाइम भी ज़्यादा देना पड़ेगा। तो फिलहाल आप 50% रखेंगे और डार्केंड अमाउंट को भी 50% रखेंगे और दोनों पर इसी तरह से क्लिक करेंगे। सिर्फ क्लिक करते ही ये दोनों रेड कलर ख़त्म हो जाएगा। अब आप देखिए बिफोर एंड आफ्टर, ये देखिए बिफोर है और आफ्टर है। तो इस तरह से ये टूल को यूज़ करके आप किसी भी रेड आई को ठीक कर सकते हैं। आई थिंक आप लोगों का जो क्वेश्चन था उसका सॉल्यूशन मिल गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और अगर आप ऑनलाइन ज्वाइन करना चाहते हैं मेरी क्लास तो आप कॉल करें, मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो मेरे इंस्टीट्यूट में आकर एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में नई चीज़ को लेकर आऊँगा, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स।